हेलो फ्रेंड्स, आज बात करेंगे एस्कोडेक्स एलेक्स कफ सिरप के बारे में। यह ग्लेनमार्क कंपनी द्वारा बनाई जाती है। यह 141 रुपीज़ में आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाएगी। दोस्तों, इस सिरप का यूज़ गीली खांसी के साथ कफ का आना या फेफड़ों में कफ जमा होना, छाती में कफ जमा होना या छाती से घर घर की आवाज़ आने के लिए इस सिरप का यूज किया जाता है। दोस्तों, इस सिरप का यूज सुबह और शाम 5-5 ml ले सकते हैं दोस्तों।